हेलो दोस्तों, वेलकम टू श्री गणेश वेल्डिंग राजगढ़। आज हमारी दुकान पर एक थ्रेसर आती है जिसमें कस्टमर ने कहा इसमें पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, तो हम दोनों भाई मिलकर इसमें क्या समस्या है देखने लग जाते हैं। उसके बाद हमें पता चलता है कि एक्चुअली में इसमें पूरा गियर बॉक्स बाहर निकालना पड़ेगा। तो हमने जल्दी से चेन ब्लॉक लगाकर गियर बॉक्स को बाहर निकाल लिया और धीरे धीरे उसको सावधानी पूर्वक नीचे उतार लिया। इसी बीच हमारे थ्रेसर वाले भैया को बहुत ही जल्दी हो रही थी, तो हमने बोला कि अभी ठीक करके देता हूँ। इस थ्रेसर में समस्या थी कि इसके सारे बेरिंग और गियर खराब हो चुके थे, जो हमने बदले। बॉक्स को निकालने में हमें बहुत ही दिक्कत आई, क्योंकि इसकी जो साफ्ट थी वो धूल मिट्टी के कारण बहुत ही ज़्यादा टाइट और जाम हो चुकी थी। फिर हमने इसमें तीनों बेरिंग और गियर बदलने के बाद इसको पुनः इसके स्थान पर फिट करने के लिए ऊपर उठा लिया।